Hello students, as you all know we were discussing about the question and answers of geography chapter 2 physical features of India. So we have discussed about the tectonic plates, the converging and diverging tectonic plates. Then two or more plates are pushed towards each other, they are called as converging plates, and they are moving from each other, they are called as diverging plates. Okay, converging and diverging. We have already discussed it and I told you about it. Now what we are doing is, Bhangar and Khadar, the Bhangar and Khadar, the older soil, River Ganga, the soil that it is bringing with it is the older soil, and it contains small stone pieces which is called as kankar. Okay, it is full of calcareous deposit, means it is full of calcium as it is mentioned here. And Khadar, the younger deposits of floodplains, it is known as Khadar. These are the new soil and very fertile, so it is ideal for agriculture. Agriculture ke liye Khadar soil is the best. Then children, Western Ghats and Eastern Ghats, lot of points were there. Okay, this we are discussing about this region. Ye jo peninsular region hai, this side is Western Ghats, this side is Eastern Ghats. अभी Western Ghats हम इस side की बात बता रहे हैं, where we have Mumbai, Gujarat, मुंबई, गोवा, केरला, all these are situated and mark the western edges of Deccan Plateau. ये Deccan Plateau है, ये पूरा Deccan है. Okay, just a minute children. Western Ghats and Eastern Ghats, this is the Deccan Plateau. Parallel to the western coast of India along the Arabian Sea, and it is continuous, pura ek saath hai. It can be crossed through the passes only. Passes means yahan pe there are certain areas through which you can pass through this. It can be crossed. मतलब यहाँ से अगर cross करना है तो passes बने हुए हैं. Pass means areas through which you can move out from this region, Western Ghats. Okay. It is higher than the Eastern Ghats. ठीक है. Eastern Ghats जो है थोड़ा सा नीचा है, but this is quite high. Average elevation is 900 to 1600 meters. यहाँ के जो छोटी छोटी पहाड़ियाँ हैं, दैट इज 900 टू 1600 मीटर्स. हाइट इंक्रीजेस फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ. यहाँ पे नॉर्दर्न रीजन में तो हाइट थोड़ा कम है, बट साउथर्न रीजन में इट इज इंक्रीजिंग. हाईएस्ट पीक इज अन्नाई मुडी, द डोडा बेल्टा. This is the name of the peaks. Western Ghats mein what else is there? It is a narrow stripe between its western slope and the Arabian Sea, which is known as Western. It is 64 kilometer. Ye jo Western Ghats hai, ye jo western side hai, this side that I am talking about, this is called as the western coastal plain. Yahan pe plain region is there and it is 64 kilometers. Got it? And here, as you all know, I'm sorry children, just a second. And as you all know, here we have the Arabian Sea and here we have the Bay of Bengal. It experiences rains, orographic rain, mostly in summer due to summer monsoons.
द क्लाइमेट इज़ हॉट एंड मॉइस्ट। अभी आप फिर से मेरे से पूछोगे वॉट इज़ ओरोग्राफिक रेंज। ओरोग्राफिक रेंज मीन्स द ड्यू टू हीट द सी सी गेट्स हीटेड, द सी वाटर गेट्स हीटेड एंड द वेपर राइजेस एंड देन द क्लाइमेट चेंजेस हियर। द क्लाउड्स दैट आर फॉर्म्ड, ठीक है, थ्रू देयर द रेन्स हैपन। सॉइल इज हाईली फर्टाइल। और क्या क्या यहाँ पे होता है, वॉट ऑल क्रॉप्स टू बी गेट हियर, राइस, स्पाइस, रबर, फ्रूट्स लाइक कोकोनट, कैशोनट्स, ऑल आर ग्रोन हियर। मतलब ऑल दीज क्रॉप्स दैट आर देयर दैट कैन ईजली ग्रो ऑन दिस काइंड ऑफ अ लैंड, गॉट इट, दैट्स वाई इट इज़ ग्रोन हियर। Eastern Ghats are situated and mark the eastern edges of Deccan Plateau. Plateau में ये eastern ranges है, parallel to the eastern coast of India along the Bay of Bengal. सो इट इज़ डिसकन्टिन्यूअस यहाँ पे, मतलब बहुत ही द लैंड द फॉर्म दैट यू फाइंड हियर इज़ वेरी डिसकन्टिन्यूअस, इररेग्युलर एंड डाइसेक्टेड बाय रिवर्स ड्रेनिंग इन टू द बे ऑफ बंगाल। लॉट ऑफ रिवर्स आर देयर इन दिस रीजन, बहुत सारे रिवर्स यूल फाइंड, महानदी। और आप देखना मैप में जब देखोगे, अभी वी विल बी सींग द मैप वंस, आई विल बी गोइंग थ्रू द मैप वंस मोर, बिकॉज प्रीवियसली ऑल्सो आई हैड सेड that to understand this chapter you need to understand the map properly. Average elevation, elevation means the small hills and its peak, जो सबसे ऊपर वाला region है, the elevated places जहाँ से कि the small hills that are there which has risen from the ground, it is 600 meters. हाईएस्ट पीक, सबसे ऊंचा वाला जो है, इट इज़ द महेंद्रगिरी और द जवाड़ी हिल्स। ये जो नाम है ना, ये आपको बेटा याद रखना पड़ेगा। यहाँ पे हाईएस्ट पीक इज़ अनाई मोड़ी डोडा बेल्टा, और यहाँ पे इट इज़ महेंद्रगिरी द जवाड़ी हिल्स। अभी ईस्टर्न घाट्स जो है, ये जो ईस्टर्न रीजन है, इट इज़ बिटवीन इट्स ईस्टर्न स्लोप्स एंड बे ऑफ बंगाल। मतलब ये जो यहाँ ईस्टर्न स्लोप है, और नाउ दिस इज यहाँ पे सी है ना, ये बे ऑफ बंगाल इज देयर, देयर इज ईस्टर्न कोस्टल प्लेन। ये प्लेन रीजन है, यहाँ पे पहाड़ आपको कम मिलेगा, यहाँ पे दिस इज द प्लेन रीजन जहाँ खेती वेती होती है। तो इट इज़ वाइडर देन द वेस्टर्न कोस्टल प्लेन, जो वेस्ट के जो रीजन थे यहाँ पे कम खेती, एग्रीकल्चर इज हैपनिंग लेस, मोर ऑफ सीनिक ब्यूटी इज देयर, बट इन दिस रीजन लॉट ऑफ एग्रीकल्चर इज हैपनिंग एंड इट्स ब्रेथ इज 120 किलोमीटर। यहाँ पे कितना था, 64, यहाँ पे इट इज 120। वेन यू शो द कंपेरिजन, वेन यू मैंशन द कंपेरिजन, इट हैज़ टू बी इन अ वेरी प्रॉपर मैनर। ये कंपेरिजन आपको अच्छे से दिखाना है, गॉट इट चिल्ड्रन, दैट इज वॉट इज मैंशनड हियर। It receives rain both in summer and winter, especially in winter through winter monsoons. Winter में the monsoons are coming here, वहाँ पर इसकी वजह से यहाँ पर there are rains and the rain is lesser than the western stripe. West में जितनी बारिश होती है उससे कम बारिश होती है east में। Soil है but it is not as fertile as western stripe. वेस्ट में जितना सॉइल फर्टाइल है उतना यू वोंट फाइंड सच अ फर्टाइल सॉइल इन द ईस्टर्न साइड। एंड व्हाट आर द मेजर क्रॉप्स दैट आर ग्रोन हियर, राइस, ग्राउंडनट्स, टोबैको, कोकोनट एट्सेट्रा आर ग्रोन हियर। प्लीज़ ट्राई टू रिमेंबर द नेम ऑफ द क्रॉप हियर। यहाँ पे जो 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 चीज़ें जो फल उग रहे हैं या जो भी चीज़ें वॉट एवर इज ग्रोन हियर, प्लीज़ रिमेंबर द नेम ऑफ दीज प्लांट्स। यहाँ पे चावल, राइस, ग्राउंडनट, कॉटन, टोबैको, कोकोनट आर ग्रोन हियर। एंड यहाँ पे कोकोनट तो यहाँ पे भी है, लेकिन यहाँ पे कैशो काजू बहुत होते हैं दिस साइड। यू वोंट फाइंड, मतलब दिस साइड यू हैव मोर ऑफ कैशो नट्स, इधर इतना काजू नहीं होता।
Got it? This is there. Then how were the Himalayas formed? Himalayas किस तरह से बने थे ये देख लो. Indian Peninsula region that is there. Peninsular region is there. It started moving towards the north. Tectonic movements were there, internal movements were there. Got it? और इधर पे पहले क्या था? There was sea all here. It was Eurasian plate and there was Tethys Sea. और ये जो internal movements हुआ इसके वजह से यहाँ पे एक बड़ा सा structure, अंदर की ज़मीन जो है वो बाहर आ गई and it was in the form of mountain. And towards the north and finally collided with the much larger Eurasian plate. Now Eurasian, what is Eurasian? यहाँ पे you will find Africa, यहाँ पे you will find Asia, India है ये, and then this side ऐसे ऐसे ये है, यहाँ पे small islands are there, and here you will find Europe. तो Europe and Asia मिलके ये जो region है, this all is Eurasia. Europe and Asia mixed together, Eurasia. Got it, children? तो सो मच लार्जर यूरेशियन प्लेट. एज अ रिजल्ट ये जो कोलिजन हुआ ना फ्रॉम द डेक्कन रीजन, ये द लैंड दैट स्टार्टेड मूविंग इट कोलाइडेड द सेडिमेंट्री रॉक्स जो कि जियो सिंक्लाइंस पे थे, जियो सिंक्लाइंस नोन एज टेथिस जियो सिंक्लाइंस. Now try to understand what are geosynclines. You will ask me what is geosynclines. These were the areas which were covered with water. Got it? Geosynclines known as got folded and formed the mountain system of the West Asia and Himalaya. Aur khali yahan pe mountain system is just not of the Himalayas. Aur bhi hain yahan pe. There are other mountains as well. आप देखो जब आप मैप देखोगे तो ऊपर के रीजन में यू विल फाइंड कुनलुन माउंटेन्स एंड जास्कर रेंज और बहुत सारे हैं. स्मॉल माउंटेन्स आर देयर. खाली ऐसा नहीं है कि जस्ट द हिमालयाज वी फाइंड, अदर स्मॉल माउंटेन माउंटेन्स आर ऑल्सो देयर. विच आर द मेजर फिजियो, नाउ जस्ट सी लुक एट दिस क्वेश्चन चिल्ड्रन. Which are the major physiographic divisions of India? हाँ, physiographic divisions मतलब physically कौन कौन से हैं. And contrast the relief of Himalayan region with the peninsular plateau. ये यहाँ पे you have this Himalayan region and here you have the peninsula. तो इस region को आपको इसके साथ compare करना है. Contrast मतलब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ये नहीं है, यहाँ पे ये है. So you have to see, just make a contrasting relief of the Himalayan region with that of peninsula. अभी यहाँ पे table दिया हुआ है Himalayan region and the peninsular plateau. You can see it is very clearly mentioned here. Himalayas, young fold mountains of recent origin. It has started, abhi it has come up, and part of the oldest structures of Indian continent, peninsular plateau. Oldest, sabse purana ye structure hai, peninsular plateau. They are the highest mountains of the world, Himalayan regions, and peninsular plateau mein kya hai? Because this is the plateau region. Ek hota hai pahad, ek hota hai pathar, theek hai? तो हिमालयन रीजन आई ड्रॉ इट, ये होता है पहाड़ और ये होता है पठार. गॉट इट? इट इज फ्लैट फ्रॉम टॉप एंड इट इज पॉइंटेड एट टॉप. गॉट इट? सो सेंट्रल हाईलैंड्स आर फॉर्म्ड ऑफ लो हिल्स. हियर वी हैव माउंटेन्स, हियर वी हैव हिल्स. नाउ व्हाट इज द हिल्स, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन हिल्स एंड माउंटेन्स? Mountains are very big with lofty peak, pointed and very big. And इसमें क्या है? Here we have the low hills.
एंड देयर इज़ नो हाई पीक ऑफ वर्ल्ड वाइड फेम। इधर आपको कोई भी बड़ा सा पीक, मतलब बहुत ऊंची चोटी आपको नहीं मिलेगी इन द पेनिनसुलर प्लेट्यू। बहुत सारे रिवर्स यहाँ से निकल रहे हैं, द इंडस, द गंगा, द ब्रह्मपुत्र, ये हिमालय से निकल रहे हैं। एंड यहाँ पे क्या है, बहुत कम रिवर्स आ रहे हैं, नर्मदा, ताप्ती, इधर से फ्रॉम दिस हिल्स वी आर गेटिंग वेरी लेस रिवर्स। हिमालयन रीजन जो है इसके पास में वी फाइंड द इंडो गैंजेटिक प्लेन, प्लेन रीजन मतलब नॉर्दर्न प्लेन्स जितना भी है, जहाँ पे कि एग्रीकल्चर इज़ हैपनिंग वेरी नाइस बिकॉज ऑफ दिस गंगा रिवर, द सॉयल इज़ वेरी फर्टाइल। इंडो गैंजेटिक प्लेन इज़ हियर, यहाँ पे वी फाइंड इग्नियस एंड मेटामॉर्फिक रॉक्स। इग्नियस एंड मेटामॉर्फिक रॉक्स आर मिसिंग हियर, यहाँ पे आपको नहीं मिलेंगे, यू वोंट फाइंड इट इन द प्लेन रीजन। जहाँ पे प्लेट्यू रीजन है वहीं पे ही आपको ये इस तरह के स्ट्रक्चर्स मिलेंगे। गॉट इट? मेनी हिल स्टेशंस आर हियर, शिमला, मसूरी, दार्जिलिंग, नैनीताल, ये सब हिमालयाज में हमको मिलते हैं। यहाँ पे वी डोंट फाइंड एनी हिल स्टेशंस, मेजर हिल स्टेशंस नहीं है, मतलब हिल स्टेशन ऊटी ऊटी टाइप के रीजन भी है ना, लाइक ऊटी एंड ऑल आर ऑल्सो देयर, लेकिन बहुत वेल नोन हिल्स जो हैं वो यहाँ पे नहीं है, दैट इज़ लैकिंग हियर। सो कॉन्ट्रास्ट, हिमालयन रीजन में क्या है, पेनिनसुलर प्लेट्यू में क्या है। आई एम सॉरी चिल्ड्रन, जस्ट अ मिनट। सो हिमालयन रीजन एंड पेनिनसुलर प्लेट्यू, जस्ट नाउ दैट वी हैव डिस्कस्ड। ओके चिल्ड्रन, इसके बाद क्वेश्चन क्या है, गिव एन अकाउंट ऑफ द नॉर्दर्न प्लेन्स ऑफ इंडिया। यस, वेरी इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर नॉर्दर्न प्लेन्स, इट स्टार्ट्स फ्रॉम पंजाब टू द वेस्ट ऑफ ब्रह्मपुत्र वैली, दैट इज पंजाब यहाँ पे है, हेयर यू हैव पंजाब एंड हेयर यू हैव असम, असम में ब्रह्मपुत्र, यू विल फाइंड द ब्रह्मपुत्र वैली, ब्रह्मपुत्र रिवर। तो यहाँ से लेके यहाँ तक का जो रीजन है इट इज कॉल्ड एज NP, नॉर्दर्न प्लेन्स। आई एम जस्ट राइटिंग द शॉर्ट फॉर्म चिल्ड्रन, आप मत लिखना। ओके, एंड मेजर रिवर सिस्टम्स आर हियर, फाउंड हियर, कौन कौन से हैं, इंडस, गंगा, ब्रह्मपुत्र, अलॉन्ग विद देयर ट्रिब्यूटरीज। ट्रिब्यूटरीज मीन्स उसकी छोटी छोटी और भी बहुत सारी नदियाँ हैं जो इससे निकलती हैं, ये मेजर नदियाँ हैं, इन्हीं नदियों में से और भी नदियाँ बाहर आती हैं, दैट इज़ कॉल्ड एज ट्रिब्यूटरी। द डिपोजिशन ऑफ एल्यूवियम, सॉइल जो है दैट इज डिपॉजिटेड हियर ऑन अ वास्ट बेसिन, आपको कहाँ पे मिलता है, साउथ ऑफ हिमालयाज में वी आर गेटिंग। मिलियंस ऑफ ईयर्स फॉर्म दिस फर्टाइल प्लेन, मिलियंस, लाखों सालों से, थाउजेंड्स ऑफ ईयर नहीं दिया हुआ बेटा, इट इज मेंशन मिलियंस ऑफ ईयर्स, सो आप समझ लो कि कितना पुराना है ये लैंड रीजन एंड कितने पुराने समय से लोग यहाँ रह रहे हैं। द पीपल आर इनहैबिटिंग दिस रीजन एंड हाउ पीपल आर स्टेइंग हियर, ट्राई टू अंडरस्टैंड दैट। एंड कहाँ पे है, इट स्प्रेड्स ओवर एन एरिया ऑफ 7 लाख स्क्वायर किलोमीटर, 7 लाख स्क्वायर किलोमीटर तक इट इज़ स्प्रेडिंग। ठीक है, दिस इज ऑल गिवन इन द चैप्टर, हम बस उसको रीडू कर रहे हैं, वी आर जस्ट रीडूइंग इट। एंड प्लेन रीजन इज 2400 किलोमीटर, and 240 to 320 kilometer broad. Okay, 2400 kilometer long and 240 to 320 kilometer broad. Northern plains, rich soil is combined with abundant water supply. बहुत पानी आराम से यहाँ मिलता है हमको, एंड बहुत अच्छा क्लाइमेट है, फेवरेबल क्लाइमेट मेड दिस एग्रीकल्चरली अ वेरी प्रोडक्टिव पार्ट ऑफ इंडिया। एग्रीकल्चर में इट इज़ डूइंग वेरी वेल।
ओके, मेजर एग्रीकल्चरल एरियाज पंजाब हरियाणा एंड ऑल दे लाई इन दिस रीजन ओनली चिल्ड्रेन. सो बिकॉज ऑफ दिस फैक्टर द डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन इज ऑल्सो द हाइएस्ट. ये इंडिया का जो मैप है यहाँ पे, सॉरी चिल्ड्रेन आई एम वेरी बैड एट डूइंग ड्राइंग, मेजर पॉपुलेशन स्टेज हियर. दिस इज साउथ में भी आपको उतनी पॉपुलेशन नहीं मिलेगी जितनी कि ये नॉर्दर्न प्लेन्स में मिलेगी. मेजर पॉपुलेशन इज कॉन्सेंट्रेटेड इन दिस एरिया. द पॉपुलेशन इज वेरी हाई दिस रीजन. इट इज ब्रॉडली डिवाइडेड इंटू थ्री सेक्शंस, द पंजाब प्लेन, द गंगा प्लेन एंड द ब्रह्मपुत्र प्लेन. एक तो यहाँ पे है पंजाब, फिर ये यूपी एंड ऑल जहाँ से गंगा जा रही है, वाराणसी, इलाहाबाद, पटना, यहाँ से होते हुए कैलकटा होते हुए गंगा यहाँ पे फ्लोज इनटू द वेस्ट इनटू द बे ऑफ बंगाल. लार्जेस्ट पार्ट ऑफ नॉर्दर्न प्लेन, सबसे ज़्यादा बड़ा एरिया है गंगा का एरिया जो है. एंड उसके बाद ईस्ट में वी फाइंड द ब्रह्मपुत्र प्लेन. It is the eastern part of the northern plain by river Brahmaputra and its tributaries. इसकी भी छोटी छोटी branches हैं. It is narrower than the Ganga plain, मतलब गंगा plain जितना है गंगा plain से छोटा है ये. And is a flood prone area. बहुत बाढ़ आती है. Because the rivers that are coming out of Brahmaputra, Brahmaputra से जो rivers आ रही हैं children, it is at times flooding the नियर बाई एरियाज, आसपास के एरिया में काफ़ी ज़्यादा बाढ़ आ जाती है. बहुत ओवरफ्लो कर जाते हैं ये रिवर्स, जिसकी वजह से कि पानी जो है जहाँ लोग रह रहे हैं शहरों में ये पानी चला जाता है. सो साउथ ईस्ट में क्या है, लाइक दिस इज़ द नॉर्दर्न प्लेन. यहाँ पे साउथ ईस्ट दिस इज़ द रीजन. यहाँ पे वी हैव द गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा. गंगा इज कमिंग फ्लोइंग हियर एंड हियर वी हैव द डेल्टा रीजन. क्योंकि वॉट इज डेल्टा, द रिवर इज कमिंग, द सी इज फ्लोइंग, ठीक है. एंड वेन द रिवर कम्स एंड गोज इन टू द सी, तो ये जो रीजन होता है वेयर द रिवर इज मीटिंग विद द सी इज कॉल्ड एज द डेल्टा रीजन. पहले भी मैंने एक्सप्लेन किया है बेटा, बट अगेन आई एम जस्ट टॉकिंग अबाउट इट. शॉर्ट नोट्स आपको लिखना है इंडियन डेजर्ट के ऊपर. इंडियन डेजर्ट्स लाइंग टूवर्ड्स द अरावली हिल्स. इंडियन डेजर्ट सैंडी प्लेन कवर्ड विथ क्रीसेंट शेप्ड मीन्स इस तरह के. एंड लॉन्गिट्यूडनल सैड ड्यून्स, लॉन्गिट्यूडनल ऐसे जाके ऐसे बड़ा सा. हाँ, दिस इज लैटिट्यूड एंड दिस इज लॉन्गिट्यूड. आपने यू नो लॉन्गिट्यूड एंड लैटिट्यूड ना, अर्थ में वेयर डू वी हैव द लैटिट्यूड एंड व्हाट इज द लॉन्गिट्यूड. तो वेरी लिटिल रेनफॉल यहाँ पे होता है. एरिड क्लाइमेट मतलब सूखा, एरिड क्लाइमेट इज देयर. कम यहाँ पे वेजिटेशन होती हैं एंड स्ट्रीम्स मतलब जो छोटी छोटी नदियाँ हैं, इट अपीयर ओनली ड्यूरिंग द रेनी सीजन. इस एरिया में जो रिवर फ्लो करता है दैट इज द ओनली रिवर दैट इज कॉल्ड एज द लूनी. पेनिनसुलर प्लेट्यू में क्या है, नॉर्थ ऑफ नर्मदा में, दैट इज कवरिंग अ मेजर पार्ट ऑफ मालवा प्लेट्यू इज नोन एज द सेंट्रल हाईलैंड्स. दे आर बाउंड बाय द विंध्या रेंज. विंध्या रेंजेस आर देयर सेंट्रल हाईलैंड्स, क्योंकि ये सेंट्रल रीजन है ना, बीच का एरिया सेंट्रल हाईलैंड्स. और उसके बाद वेस्टवर्ड एक्सटेंशन इज देयर. इंडियन डेजर्ट है वेस्ट में एंड ईस्ट में वी हैव द छोटा नागपुर प्लेट्यू. रिवर्स आर कमिंग थ्रू दिस रीजन. सेंट्रल हाईलैंड्स आर वाइडर इन द वेस्ट बट नैरोअर इन द ईस्ट. वेस्ट में इट्स वेरी वाइड, यहाँ पे बहुत चौड़ा है वेस्ट, दिस इज वेस्ट, एंड ईस्ट में इट इज नैरो. तो ये सेंटर है, सेंट्रल हाईलैंड्स आर देयर. गॉट इट. A group of islands, we know it very well, children. You have to mention about the Lakshadweep, the Andaman and Nicobar. We have already discussed about it.
Then this is one activity that is mentioned here, children. You can just go through these this activity. Very nice activity. हॉरिजॉन्टली वर्टिकली डायगनली आपको बहुत सारे इसमें मिलेंगे. ये देखो यहाँ पे सॉल्यूशन भी दिया हुआ है. रिवर पासेस, कार्डमम हिल्स आर देयर, नाथुला हिल्स आर देयर, जैंतिया, मालवा, कोंकण, बॉमडिला, मतलब आपको इसमें खोजना है. विंध्याज आर हियर, बहुत सारे, सो मैनी आर जस्ट मैंशनड हियर. गॉट इट. तो ये आप क्रॉसवर्ड पजल था, इसको आप करोगे, यू विल बी इंजॉइंग इट एंड आई वुड सजेस्ट एंड रिकमेंड यू डू इट. ये मैंने आपको एक बार ही दिखा दिया है, अपने मन से ही करते तो ज़्यादा अच्छा रहता, बट यू कैन जस्ट गो थ्रू इट वंस. मैप वर्क यू हैव टू डू इन दिस चैप्टर. मैप वर्क्स आर रियली इम्पॉर्टेंट, सो प्लीज़ गो थ्रू द मैप वर्क प्रॉपरली एंड कम्प्लीट इट. ओके चिल्ड्रन, नेक्स्ट क्लास में वी विल बी स्टार्टिंग विद द पॉलिटिकल साइंस सेकेंड चैप्टर. वी हैव कम्प्लीटेड टू चैप्टर्स इन हिस्ट्री, टू चैप्टर्स इन ज्योग्राफी एंड सेकेंड चैप्टर वी विल बी स्टार्टिंग विद पॉल साइंस. बिकॉज वॉट हैपन्स इज children, as you all know, we have already completed the first chapter, what is democracy, why democracy. Next we will be starting with the constitutional design, one of the very important chapters of your political science. You have to do just 5 chapters. So out of these 5 chapters, humko second chapter agar hum complete karenge, we will be in a very comfortable position, because you must know about the constitution. Each and every word from the chapter stands very important. Got it, children? So we will be doing it. Just check it out once. And once we start, we will be taking an overview of the chapter and followed by the explanation. Okay, children? So we will be completing it in the next class. We will be starting it in the next class. Thank you, children, and all the best to you, children.